Thank you, Dr. Prasad. I must say another Prasad and Avinav for chairing session. And at the very outset, I wish to thank Richa and his whole team for asking me to talk about a few of the interesting cases in tuberculosis. I hope some of the PG students are sitting. Hey, kuch log, kaun log hain aap log, piche? DM fellow, that's good. So, as Dr. Prasad said very rightly that while I was sitting with him, he asked me, sir, how many cases you might have seen in your lifetime? So I started, you know, I first, when I joined MBBS in 1970 in KGMU, way back about 52 years, I believe now. So then during my third year in my medicine posting, I saw the first case of tuberculosis. Then since then, during my post graduation in 70s, very active. Rather, I was in the department of tuberculosis at that time. It was known as. So we have a large number of patients we have seen. What I'm going to do, maybe less time, not half an hour. That what I saw, I had picked up some of them for your exercise, I must say, if you are willing to do that. So where tuberculosis somehow is related, maybe that he was referred to us as a case of tuberculosis, but he was not a case of tuberculosis. So some of them I would like to focus with you. कैसे आगे बढ़े यार इसमें इसी से ही है अच्छा कीबोर्ड से ओहो सब आते हो गई अच्छा यहाँ से ठीक है ओके ठीक है सो यू नो दीज आर माई इंस्टीट्यूट आई वॉज वेरी लकी एनफ टू वर्क इन KGMU एंड सैफाई एंड देन पटेल चेस्ट एंड वर्किंग नाउ इन नेहरा एंड आई ऑलवेज पे मम्मा ट्रिब्यूट टू माई ओन मेंटर Dr. Dheeman took his name while he was delivering the address. He was Professor B.K. Khanna, is no more, and at least he has been our mentor. He was a great person in tuberculosis, I must say. And I have many books on tuberculosis, I need not to say. And last book, during the COVID, I utilized that time and I had 100 cases of pulmonary medicine. This was just published by JP Brothers and it is out. And some of the cases has been mentioned in this book. That's why I posted this. So any of the PG can tell that what is the case. But DM ke PG hai, I was told. Kya lagta hai? Mareej ko radiologist ne kuch aisa likh diya ki normal x-ray hai. Aur mareej ko bukhar aa raha tha. Any idea? अच्छा आप हम आपको आइडिया दे रहे हैं आप दोनों डायफ्राम देखें यू विल एग्री विद मी दैट लेफ्ट डोम ऑफ डायफ्राम इज हायर अप आप कोई पीजी बता दे भाई क्या है ये यंग लेडी विद फीवर सो लेफ्ट डायफ्राम इज एलिवेटेड एंड लेफ्ट सीपी एंगल इज ब्लंटेड So, likely chances of left-sided pleural effusion. Yes, so it was an elevated dome of diaphragm. And it was, in fact, what we talk as an infrapulmonary pleural effusion. Many times it is missed, actually. And you see that when we treated this patient, now you see how the diaphragm has come. Fluid was aspirated. It was... turned out to be tubercular and treated, got well. I know she is still, I know her even today. Many of my patients
बिकॉज यू नो मैं डॉक्टर को हमेशा कहता हूं मरीज से ऐसा रिश्ता डेवलप करो कि जीवन भर आपके साथ रहे। हम तो अब नाउ वी आर सीइंग थर्ड और फोर्थ जनरेशन, साहब मेरे बाबा जी दिखाए थे, अब पिताजी ने दिखाया, अब सामने बेटा हूं उनका, वेरी गुड। सो दैट वॉज, सो दिस वॉज द फ्यू ऑफ द केसेस आई सॉ इन 80s व्हेन आई वॉज अ वेरी यंग लेक्चरर इन KGMU। एक मरीज ये मेरे पास आई इन से, दिस इज 98, यू कैन बिलीव नाउ। वो पीजी लोग उसको एक्चुअली दिस पेशेंट केम, आई वॉज हेड एट दैट टाइम इन 98, एक यंग लेडी रोती हुई आई मेरे कमरे में। तो मैंने भाई आज हेड के पास बहुत सी जिम्मेदारियां होती, मैंने भाई क्यों रो रही हैं आप, मेरे समझ नहीं आया। तो उसने कहा डॉक्टर साहब मेरे को ये मेरा एक्सरे हुआ और डॉक्टर साहब ने मेरे को टीबी की दवाई लिख दी, लेकिन मेरे को कोई तकलीफ नहीं। तो हमने कहा तकलीफ नहीं तो आपने एक्सरे क्यों कराया? बोले साहब खांसी आई थी 4-5 दिनों से। तो डॉक्टर साहब ने कहा एक्सरे करा लो, तो हमने करा लिया। As you can see in this X-ray, there is shadow in the left upper zone. Do you agree? है कि नहीं? है ना? तो naturally जिस डॉक्टर ने any shadow in the upper zones, it is our teaching that probably TB is a very common. नहीं मरीज को तो कोई सिम्टम था ही नहीं। तो क्या रहा होगा ये? Any guess? Any PG can guess? क्या होगा? कैंसर होगा भाई, ये सिम्टोमेटिक तो कैंसर ही, लेकिन यंग लेडी 22-23 साल की, चांसेस ऑफ कैंसर इज वेरी लो, क्योंकि वो भी ये सिम्टोमेटिक हो सकता टू बिगिन विद। न्यूमोनिया हो नहीं सकता, क्योंकि न्यूमोनिया में तो सिम्टम होगा को। टीबी हो सकती थी, यस टीबी में भी ये सिम्टोमेटिक हो सकता। अभिनव आप कहाँ पे हो? सर मैं आई एम वर्किंग अपोलो राइट नाउ सर। अपोलो, वेरी गुड। अच्छा अच्छा अभिनव, आई कैन। तो अब क्या क्या लगता है, कोई पीजी दे जवाब भाई इसका, जब मैं जवाब दे रहा हूं। ये मरीज, ये थी मरीज। अच्छा, तो मैंने मरीज यंग लेडी, इसने रोइए नहीं, आप बैठिए। मैंने बैठाया अपने हेड के कमरे में, मैंने कहा क्या क्या दिक्कत है? तो ये बैठी तो इसकी चोटी मुझे ये सामने दिखी। तो मैंने कहा भाई अगर आपको कोई तकलीफ, आई डिड एग्जामिन, आई डिड टेक हिस्ट्री, दैट स्पीक्स। अभी किसी अभी कोई बोल रहा था हिस्ट्री का बड़ा, अभी भाभी डॉक्टर बहरा ही बोल रहे थे हिस्ट्री का बड़ा इंपॉर्टेंस। तो मैंने पूछा, मैंने सारा एग्जॉस्टिवली, हमने भाई किसी डॉक्टर ने अगर टीबी दवाई लिखी है, अगर मुझे उसे रोकना है तो मुझे समझना पड़ेगा ये क्या चीज है जो दिख रही है। तो देन आई फाउंड उसका ये चोटी देखी मैंने, तो मुझे लगा कहीं ऐसे ही यही तो नहीं साइड कर रही हो। अरे मैंने कहा आप ऐसा करिए मैडम, मैंने अपने एक्सरे, हमारे डिपार्टमेंट में वही एक्सरे होता था, हमने एक्सरे टेक्नीशियन को बुलाया, मैंने ले जाओ भाई आराम से इसको, मैंने फ्री कराया उसका एक्सरे फॉर टीचिंग पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे जमाने में होता था टीचिंग इंटरेस्ट के लिए आप करा लीजिए फ्री। तो मैंने कराया, मैंने कहा इसके बाल खोल दो थोड़े से इधर उधर करवा दो, उसी से कहा, और हमने कहा तब एक्सरे तुरंत करा के ले आओ। तो देन यू सी दैट this was the original shadow. This is the 7th of July 98, and maybe on the same day when her hair was dismantled, shadow. What I'm trying to say, outdoor में आप लोग भी बैठते हो, मरीज से बात करो। आज जानते हो मरीज की सबसे बड़ी तकलीफ क्या है? जब मेरे पास तो आते हैं मरीज, काफी घूम फिर के आते हैं। पहले क्या होता, मतलब मरीज से बात करना बहुत जरूरी है। तो मैंने कहा मैडम आप सही, आप रोइए नहीं, और मैं ये जरूर कह सकता हूँ आपको टीबी नहीं। डॉक्टर साहब ने अपने भरसक तो पूरी कोशिश करी, लेकिन ये कि उनको कहीं थोड़ा कंफ्यूजन हो गया, लेकिन शैडो तो दिख रहा, शैडो अगर मैं भी देखूंगा तो मैं भी कहूंगा यहाँ ये टीबी हो सकती है। लेकिन ये आपको नहीं, ये आपके ये बाल जो हैं आपने इतने अच्छे बनाए हैं, तेल लगाए हैं, उसको काढ़े हैं, उसकी शैडो आ गई। सो दैट वॉज अ प्लीट ऑफ हेयर। सो
So sometimes that create confusion. So history taking, you must understand, is very important. This case was about 40-year-old female, non-smoker, cough with expectoration for 20 years, breathlessness for 4 years, and recurrent massive hemoptysis for 2 years. ये history है मरीज की. अब इस history के संग अगर कोई PGA जरा इस X-ray पर दिमाग लगाओ. हिस्ट्री मैंने बता दिया आपको, 20 साल की इलनेस है. And believe me, this patient before coming to me was diagnosed as MDR-TB way back in 88. Why MDR? क्योंकि हमने अभी प्रोफेसर साहब का नाम लिया, खन्ना साहब का, हम लोगों को तो MBBS में पढ़ाया करते थे ड्रग रेजिस्टेंट टीबी. He was such a great teacher. तो वो why he was diagnosed as MDR-TB only because he had a massive bouts of hemoptysis. अब तो मेरे ख्याल से पीजी लोग समझ गए होंगे ये मरीज किस चीज का है. हिस्ट्री से तो बहुत क्लियर हो जाना चाहिए. क्यों प्रसाद साहब? पक्का सर, इट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. हिस्ट्री से तो बड़ी समझ. 20 years of 40 year old lady, 20 यानी इसकी इलनेस 20 साल की उम्र से शुरू हुई. Had cough and expectoration. इसमें मैंने कुछ छुपा रखा है थोड़ा सा. मैंने कल हटाया उस वर्ड को. Had breathlessness for 4 years and had recurrent massive hemoptysis for 2 years. And now you with this history, if you see this X-ray very carefully, you see this behind the heart. ये देखो ये एक और लाइन दिख रही है हार्ट के बगल में. And if you read any textbook of radiology, this is very, very, very textbook picture of a left lower lobe collapse. But why there was a left lower lobe collapse? Uska bhi region dekhiye. It was again year 88. I am taking you back. CT nahi tha tab hamare paas. 88 mein KGMC mein kam se kam CT nahi tha. So what we did? वो आपने देख लिया. मैंने एरो लगा दिया उस शेडो पे, बहुत क्लियर दिख रहा. और उसके बाद क्या हुआ कि ये क्या हुआ, ये क्या है, कौन सा इन्वेस्टिगेशन? पीजी लो ब्रांकोग्राम. वेरी गुड, इट इज अ ब्रांक. सो एट दैट टाइम वी यूज्ड टू डू लॉट ऑफ ब्रांकोग्राफी. सीटी तो था नहीं हमारे पास, तो हम लोगों ने ब्रांकोग्राम इसलिए आके क्योंकि हिस्ट्री सजेस्टिव ऑफ ब्रांकाइटिस. 20 years of cough with massive word मैंने हटा दिया था expectoration. So वो उससे हुआ, उससे हम लोगों ने आला लगाया तो coarse palpitation यहाँ पर lower infrascapular area में सुनाई पड़ी. उसको clubbing भी थी लेकिन किसी ने देखा ही नहीं, किसी ने उससे बात ही नहीं किया. पहले टीबी की दवाई 3-4 साल, फिर किसी ने कहा भैया ड्रग रेजिस्टेंस, अब KGMC जाओ, क्योंकि ड्रग रेजिस्टेंस और मेडिकल कॉलेजेस में शायद इतना ज्यादा वो नहीं था हम लोग जमाने में. उस जमाने से हम लोग ड्रग रेजिस्टेंट करते थे, उस वक्त एमडीआर का वर्ड नहीं था एक्चुअली. सो वी डिड ब्रांकोग्राम एंड वी यू कैन सी दैट देयर इज अ डायलेटेशन ऑफ द ब्रांकाई. यू कैन सी दे हैव हर्डल टुगेदर, दे हैव कम क्लोज टुगेदर, शोइंग दैट देयर वाज अ एविडेंस ऑफ श्रिंकेज ऑफ द लंग. So, you know, recurrent infection, 20 years, can produce all this. We did bronchoscopy. मेरे पास उसकी picture नहीं है, क्योंकि हमारे पास 88 में fiber optic bronchoscope simple वाला था. उसकी photography बड़ी मुश्किल होती थी. तो we were the first in KGMC to have that fiber optic bronchoscope in Lucknow. So, वो किया था, तो उसमें हमें left main bronchus काफी constricted और काफी inflamed दिख रहा था. So, then we ultimately, you see the lateral view has. आजकल के बालक लोग lateral view देखना ही भूल गए. हम हमेशा कहते हैं भाई जरूर देखो, अगर पढ़ाना है और सीखना है और सिखाना है तब सीटी देखो तो ज्यादा समझ में आएगा. लेकिन हमारे इस जमाने में तो सीटी था ही नहीं हमारे. So that's why you know that. Can anybody what would have been the क्या treatment रहा होगा इसका, क्या किया होगा हमने?
क्या ट्रीटमेंट किया होगा ऑपरेशन? अरे चेस्ट वाले तो बैठे हैं भाई दो चार। मैसिव हिमोप्टेसिस रिकरेंटली अकरिंग डिजीज इज लोकलाइज्ड टू द लेफ्ट लोअर लोब, व्हाट शुड बी द ट्रीटमेंट? सर्जरी। सो वी गॉट इट डन इन 88 लेफ्ट लोअर लोब लोबेक्टमी and that has shown, वो पिक्चर मेरे पास अभी नहीं है, that has shown clear bronchiectatic changes in the left lobe. So what I am trying to say, अगर किसी मरीज के संग आप मेहनत करोगे, उसकी बात सुनोगे, आला लगाओगे, आजकल जमाना खत्म हो रहा है, हिस्ट्री टेकिंग का जमाना जा रहा है, मरीज सबसे बड़ी शिकायत यही करता मुझसे साहब डॉक्टर साहब ने कुछ सुने ही नहीं, मैं डॉक्टर साहब को बताता रहा ये बोलो कुछ नहीं कुछ नहीं, मुझे एक्सरे देख लेना तो मेरे को सब समझ में आएगा। एक्सरे देख के कहाँ सब समझ में आया था? हमारे नहीं समझ में आता इस स्टेज पे आफ्टर मोर देन 50 इयर्स ऑफ इन दिस वेरी पर्टिकुलर प्रोफेशन। सो ये भी एक मरीज आपको दिखाया मैंने, इट वाज अ ब्रांकियेक्टेसिस ऑफ द लेफ्ट लोब प्रेजेंटिंग लिटिल डिफरेंटली बट आई नो इट वाज लिटिल डिफिकल्ट केस बट देयर वाज नो ट्यूबरक्लोसिस, क्योंकि मैंने ये केस इसलिए लगाया कि इससे भी टीबी अटैच था और काफी ड्रग रेजिस्टेंट टीबी की बात करने लगे थे लोग। नाउ दिस इज अनदर गाय हु वाज 22 ईयर ओल्ड मेल, वेरी रिच गाय, आई स्टिल रिमेम्बर मी, ही वाज फ्रॉम सीतापुर। चलिए मेरे पास जब आया तो उसको सिम्टम्स उसके लिखे हुए हैं, ही हैज सिम्टोमैटिक फॉर अबाउट 7 days, has already received because of hemoptysis, has already received about 6 months of anti-TB drugs without any response. That was the main point in the history. And then what we did was, and this was the X-ray when ATT was started in year 2003. Yes, X-ray pe shuru kiya gaya tha. Uske baad ye jab 6 months ilaaj TB ka le liya, तो ये एक्सरे आ गया। अब दोनों एक्सरे अगर आप कंपेयर करेंगे तो दे विल डेफिनेटली फाइंड इन स्पाइट ऑफ 6 months ऑफ रेगुलर एटीटी हिज शैडोज हैज इंप्रूव्ड। अगेन व्हाट वाज दिस वाज अ कंपैरेटिव पेशेंट वाज सस्पेक्टेड ऑफ एमडीआर टीबी, ऑल्दो एमडीआर टीबी का वर्ड उस वक्त आ गया था, बहुत आराम से आ गया था, एंड वाज रेफर्ड टू मी एटलीस्ट कि क्या सर ये एमडीआर का केस है, कि केजीएमसी वाले एमडीआर का इलाज में बड़े माहिर माने जाते थे कि हमारे बॉस की वजह से, और हम लोग भी थोड़ा बहुत सीख लिए थे उनसे। सो एनी हाउ व्हाट आई द फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन आई डिड वाज स्पूटम, तो स्पूटम केम आउट टू बी नेगेटिव, उस वक्त यही था, उस वक्त तो जीन एक्सपर्ट था नहीं, तो 3 बार नेगेटिव आया तो मैंने कहा ये टीवी तो हो ही नहीं सकती विथ सच एन एक्सटेंसिव लीगन, it is if it is sputum is negative it can't be TB, although his Montus test was 13 mm, sabka tha hamara khud ka 13 mm hoga hum kal le to kya farak padta hai. So but only thing was here to note was eosinophil was very high, that prompted us to think about some diagnosis because of the eosinophil, raised eosinophil count and sputum was negative, and ultimately we investigated this patient thoroughly, we took history in great detail and we found that skin test to Aspergillus antigen was positive, type 1, type 3, there was a central bronchiectasis. This was a very typical picture and all total Ig, IgG and IgE against Aspergillus were highly elevated and every diagnostic criteria of ABPA was met with, and when he was treated as allergic bronchopulmonary aspergillosis, you know what, 6 months of ATT could not do it, a proper diagnosis and proper treatment in about 6 weeks of treatment. Of course, ABPA treatment today is, choice is oral steroids. So that was treated and this patient is still in my follow-up because sometimes, because he was a known case of asthma, so he comes up to show me. So, anyhow, but I had about the another patient. You see, ये मैं मुझे आज भी याद है, ये हमारे मैं पीजी हॉस्पिटल में वार्डन हुआ करता था, अगर केजीएमसी का कोई पढ़ा हो तो ये पीजी हॉस्पिटल का मालिक है, गांव गया बहुत बीमार होके आया,
उस माली को यही नहीं पता कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है ट्यूबरक्लोसिस का भी इलाज करते हैं। किसी ने कहा यार तुम्हारे तो वार्डन साहब तो वहां है डिपार्टमेंट, तुम जाओ ना वहां। तो ये आई वॉज ब्रॉट, तो जब लाए गए तो ये देखिए बायलैटरल एक्सटेंसिव डिजीज, नॉट अ गुड जनरल कंडीशन और स्पूटम वाज पॉजिटिव। तो मेरा पीजी जो आया मेरे आउटडोर में आया लेकर के, आउटडोर बुलाया, पीजी ने कहा सर इसको तो बहुत ज्यादा बीमारी है, इसको डेली, वो जमाना था दिस इज 2005 4 5, इट मींस तब डॉट्स नया नया शुरू हुआ था, हम मेडिकल कॉलेज वालों का कोई बिलीफ नहीं था, आई वाज द वन हु एस्टैब्लिश्ड इन केजीएमसी, मेरे से पहले मेरे बॉस भी बहुत करते थे। सो हमने कहा यार बगल में डॉक्टर है गरीब आदमी उसका इलाज दिलाओ, तो बोले नहीं नहीं सर ये तो मर जाएगा, इसको हम डेली लिखेंगे। ठीक है, हम लोगों के सबके दिमाग में था डेली वॉज मच बेटर देन द इंटरमिटेंट, ये हमारे दिमाग में अभी भी बैठा है। बट प्लीज मेक श्योर इंटरमिटेंट थेरेपी के बारे में कभी आप पढ़े, आज की ERS गाइडलाइन कोई गाइडलाइन आप पढ़िए, सब में लिखा है अगर ड्रग, अगर बैक्टीरिया उसका सेंसिटिव है उन दवाओं से, तो दवाओं को आप रोज दीजिए, दवाओं को आप 3 times दीजिए, 2 times दीजिए, इवन 1 time a week दीजिए, तो दवा इफेक्ट करेगी बशर्ते दवा वो खाए। वो दैट वाज एक्चुअली कंसेप्ट ऑफ इंटरमिटेंट थेरेपी। हमने तो 2 times weekly भी दिया है अपने, जब हम MD करते थे तो एक सुई लगाते थे और 6.5 गोली जो है आइसोनियाजिड की खिलाई जाती थी, कितने मरीज सब ठीक हैं उस समय, उसमें से कुछ आते भी हैं। तो क्वेश्चन इज व्हाट वाज द कंसेप्ट। तो इसको ये तो हमने नहीं, ये मेडिकल कॉलेज का एम्प्लॉय है, इसको क्यों पैसा, तुम यही डॉट से दिलवाओ, हम लोग देखेंगे कैसे ये जिंदा रहता है या मरता। तो दे वी ट्रीटेड 6 months, 6 महीने के बाद कहानी और मैं सुनाता हूँ। वो हमारा पीजी आया, सर ये तो आपके हॉस्टल का एम्प्लॉय है, हमने कहा है, बोले सर अभी तो शेडो बहुत है, पहले से बहुत कम हो गया है, दिस इज आफ्टर 6 months, स्पूटम बिकेम नेगेटिव। वो जो भी 6 महीने का इलाज था, 2 times weekly रेजिमेंट था उस टाइम, वो हम लोगों ने इसको दिया। और देने के बाद तो मेरा पीजी आया, बोले सर इसकी 3 महीना दवाई बढ़ा दे। मैंने कहा क्यों बढ़ा दोगे, कहां से लाएगा बेचारा, गरीब आदमी है, गवर्नमेंट तो कहती 6 महीने, मन कर दो यार 6 महीने बंद करो, देखो ना फॉलो अप करो क्या होता है, ये हमारे साथी हॉस्टल में है, ये मेरे से तो रोज मिलता ही। तो हमने कहा इसको तुम फॉलो अप में रखो। यू सी व्हाट इज द मैसेज इन दिस केस, वेरी एक्सटेंसिव डिजीज, नाउ डिजीज हैज बिकम वेरी लेस आफ्टर 6 months ऑफ कीमोथेरेपी, एट दैट टाइम इट वॉज 2 times weekly। We followed this patient. Believe me, he is still alive. And so, उसके बाद देखिए शैडो बिना ट्रीटमेंट के गायब हो रहे हैं, अजमल साहब। और जब दो साल के बाद का ये एक्सरे है और गायब हो गया। What I am trying to say, if you what we do sometimes try to treat the radiology, don't try to treat the radiology. It is known fact that रेडियोलॉजी इट टेक्स लॉन्ग टाइम टू क्लियर। और इस केस का ये इसने डिमॉन्स्ट्रेट किया बड़ा क्लियरली, ये देखिए कि कितना, अब मैं ज्यादा ना लेके एक केस और दिखाऊंगा, केस तो बहुत है। सो ही वॉज फॉलोड अप, साइड वॉज क्लियर इवन आफ्टर व्हेन ट्रीटमेंट वॉज स्टॉप्ड, एंड बिलीव मी ही इज स्टिल अलाइव। इस केस को मैं स्किप करता हूं, बहुत लंबा है। दिखा देता हूं क्योंकि ये जो नई जनरेशन हमारी है, खासकर पीजी लोगों की, वो पुराने इलाज में कल कोई विश्वास नहीं रखती है, रखना भी नहीं चाहिए, जब नया इलाज आ गया तो पुराने को क्या करेंगे भाई। लेकिन देयर आर सर्टेन सिचुएशंस व्हेन वी आर कंपेल्ड टू गो टू द ओल्डर ट्रीटमेंट, एंड दिस इज वन ऑफ द एग्जांपल। दिस लेडी आई सॉ इन 2016, this lady I saw in 16, you see there was, now you agree that there is no, there was a mediastinal lymph node at tracheal and there was a pleural effusion. तो हमने उससे कहा भाई पानी तुम्हारा निकलाना पड़ेगा, बड़ी तरीका था या तो यहाँ जाए, वो तो और मुश्किल, महंगा, गरीब पेशेंट होते हैं, ये सब बड़ा मुश्किल होता है।
16 में ईबस उबस का इतना वो भी नहीं था, तो हम लोगों ने इसका पानी निकाला, पानी नहीं निकला, बोले साहब हम पानी नहीं निकला, सी रिफ्यूज फॉर प्लीवरल एस्पिरेशन, तो आप इलाज कर सकते हैं, हमने आपका नाम बहुत सुना है, आप कर सकते हैं, मेरा पानी निकाले, हमने भाई कोशिश करेंगे, निकलवा ली थी तो ज्यादा सही था, बोले नहीं साहब हम नहीं निकलवाएंगे, आप ऐसे इलाज करो। तो देन आई स्टार्टेड 4 ड्रग थेरेपी एज यूजुअल, पेशेंट डेवलप जॉन्डिस, वो भी बड़ा कॉमन है, 5-10% केसेस में हो जाती है। तो अब इसको हमने मॉडिफाइड एटीटी पर रख दिया, स्ट्रेप्टोमाइसिन एनएचईटम्ब्यूटाल पर रख दिया, ये बहुत कन्वेंशनल रेजिमेन है, हमारे जमाने का है रेजिमेन। रिफेम्पिसिन वाज, आई ट्राई टू रीइंट्रोड्यूस रिफेम्पिसिन अगेन, सी अगेन डेवलप जॉन्डिस, सो दैट वाज क्लियर दैट शी इज नॉट गोइंग टू टॉलरेट रिफेम्पिसिन। नाउ वी हैव नो अदर ऑप्शन, वी कैनॉट गिव रिफेम्पिसिन, और पैराजिनामाइड सिर्फ देने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि वो ड्यूरेशन पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला उससे। सो वी कंटिन्यूड विद स्ट्रेप्टोमाइसिन एनएचईटम्ब्यूटाल। आप देखिए कि 2 महीने के बाद भी उसके फ्लूड ये है, ये सीटी में भी काफी लिम्फ नोड्स हैं, बहुत क्लियर दिख रहा है सब चारों तरफ। उसके बाद इलाज के बाद फ्लूड तो गायब हो गया, उसी सिंपल इलाज के बाद, लेकिन लिम्फ नोड अभी भी था, लिम्फ नोड अभी भी है, लेकिन ऐसी स्टेज में हम लोगों ने, इट इज नोन फैक्ट, अगर लिम्फ नोड्स आर लार्ज केसिएटिंग, इफ यू कैन एड स्टेरॉइड्स, ऑल्दो दिस इज हमारी किताब में हमने लिखा है, लेकिन बहुत किताबों में नहीं लिखा है, तो हम लोगों ने ऐड किया, और विद दैट व्हाट हैपेंड कि उसका लिम्फ नोड भी धीरे धीरे कम होना शुरू हुआ, एंड सी इज स्टिल इन माई फॉलो अप, all the lymph nodes has disappeared, but always believe, if you are going into the conventional old treatment, then it should not be 6 months, 9 months, it should be at least a year. So, isko humne simple treatment, INS, mareej bhi khush, hum bhi khush, aur kitne saste mein uska ilaaj ho gaya, 2-4-10 rupaye uski dawai hogi, hai? Isse zyada to aadmi tonic pi leta hai, isse zyada aadmi paan kha ke khatam kar deta hai, बीड़ी तंबाकू खा लेता है। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू, यू हैव टू बी यस मैन ऑफ द पेशेंट। पेशेंट को हम कैसे मदद कर सकते हैं विद इन आवर एविडेंस, जो भी एविडेंस बेस्ड है तो उसमें करें तो ज्यादा। आई थिंक विद दीज वर्ड्स मैं यहीं पर खत्म करूंगा, क्योंकि भाई बहुत टाइम भी हो गया है और अभी मेरे पास केसेस तो बहुत है। मैंने कहा केसेस तो मैं उस जमाने का चेस्ट फिजिशियन हूँ, शायद पहला ये कैमरा, मतलब डिजिटल कैमरा शायद केजीएमसी में हमारे और डॉक्टर संदीप कुमार एक सर्जरी के थे, हम लोगों के पास लाए थे, बट दैट वी हैव मेड यूज ऑफ दोस डिजिटल कैमरा। जी फोटोग्राफी आज नहीं हो, अब मैं सोचिए, अब मैं 80s की बात कर रहा हूँ, आज मतलब 2022 चल रहा है, तो कुछ मेडिकल साइंस में अगर आप एफर्ट करेंगे तो, और ये केसेस होने का क्या फायदा, यंगर जनरेशन को आप टीच कर सकते हो कि भाई यस दिस इज एडवांटेज। आई थिंक विद दीज वर्ड्स आई स्टॉप हियर, एंड आई मस्ट थैंक वंस अगेन रिचा एंड आलोक एंड होल टीम।